नाम है मेरा। मैं एज ए डेप्यूटी मैनेजर एक्साइड में हूँ, यहाँ पे यूपी और उत्तराखंड देखता हूँ। तो मेरा जो प्रोफाइल है वो सेल्स का है। ट्रैवलिंग काफी रहती है और लैपटॉप पे काफी काम होता है। तो मुझे 2 साल से काफी पेन हो रहा था लेफ्ट साइड में, यहाँ से लेके पूरा। तो काफी दवाई वगैरह किया मैंने, करीब एक कंटिन्यूस डॉक्टर कंसल्टेशन में 1 महीने की दवा ली मैंने, बट कुछ बेनिफिट नहीं हुआ। फिर यहाँ पे मुझे यूट्यूब के माध्यम से पता चला था, तो मैंने यहाँ पे 30 डेज का पैकेज लिया है यहाँ पे, और 3 सीटिंग में ही मुझे काफी आराम मिला। आज मेरी 25वीं सीटिंग है, और मतलब अगर परसेंटेज में बात करें तो 80% मुझे रिलैक्स है। हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग। जैसा कि सर ने बताया कि इनको नेक की प्रॉब्लम है और सिटिंग जॉब है। सर का एक्सरे हुआ था, एमआरआई इन्होंने कराया नहीं था। मैंने बोला था एमआरआई के लिए, लेकिन एमआरआई की फिर जरूरत नहीं पड़ी। और एक्सरे में इनका एक साइड में रोटेशन था और C3 C4 इन्वॉल्व था, प्लस T1 T2 में भी इनको काफी पेन रहता था, जैसा कि इनकी सिटिंग जॉब है। और अगर हम नेक को देखें तो नेक में भी इधर इनके वीकनेस बहुत ज्यादा थी, अभी दिख रही है वीकनेस, और ये स्टिफनेस था। ये बेसिकली दिस इज द एरिया जो इनका काफी ज्यादा इफेक्टेड था, और यहाँ हम था और काफी ज्यादा हम था, अभी तो काफी कम हो गया। और जैसा कि सर ने बताया कि रेगुलर हमारे यहाँ आकर के फिजियोथेरेपी करा रहे हैं, बीच बीच में हमने कैरोप्रैक्टिस भी किया, मैनुअल थेरेपी किया, अभी 80% रिलीफ बता रहे हैं। हम कोई मेडिसिन भी दिए सर आपको? कोई मेडिसिन नहीं, कोई मेडिसिन नहीं, हम कोई मेडिसिन यूज नहीं करते। वी डोंट यूज एनी पेन किलर, वी डोंट यूज एनी स्टेरॉइड। और स्पाइन से रिलेटेड जितनी भी तकलीफें हैं वो सब का इलाज हमारे पास में है। काफी एडवांस चीजें हैं वो हम लोग यूज करते हैं। तो मैं जो भी लोग ये वीडियो देख रहे हैं उनको ये बताना चाहता हूँ कि हमारा नंबर इसमें डिस्प्ले होगा। आपको अगर कोई स्पाइन से रिलेटेड प्रॉब्लम है तो हमसे आप कंसल्ट कर सकते हैं, और हमारे पास में उसका बेस्ट मैनेजमेंट है। हम उसका ट्रीटमेंट आपको करके देंगे। बेसिकली एक असेसमेंट जरूरी है, असेसमेंट करना जरूरी है, जिसके लिए हो सकता है एमआरआई की जरूरत हो सकता है एक्सरे की जरूरत हो, और उसके हिसाब से हम काम करते हैं। वैसे सर का डायग्नोसिस वैसे भी अपने आप में काफी अच्छा है, स्टाफ भी कोऑपरेटिव और काफी हाइजेनिक प्लेस है ये। चलिए, थैंक यू सर, थैंक यू सो मच। अभी हम सर का एक ट्रीटमेंट देंगे, कैरोप्रैक्टिस एडजस्टमेंट करेंगे, उसके बाद सर का फाइनल फीडबैक लेंगे। एक लंबी सांस लीजिएगा, पूरा छोड़िए, पूरा छोड़ दीजिए। गुड, लंबी सांस, पूरा छोड़िए, लंबी सांस, पूरा छोड़िए, लंबी सांस, पूरा छोड़िए, लंबी सांस, पूरा छोड़िए। सीधा लेट जाइए। और ऊपर की तरफ आ जाइएगा। 2-4 मिनट का ही ट्रीटमेंट है, लेकिन बहुत इफेक्टिव है। ऊपर आ जाइए, ऊपर, आउट ऑफ द काउच, काउच के बाहर आ जाइए, और बाहर आ जाइए सर, बहुत गुड, और बाहर आ जाइए। वेरी गुड, रिलैक्स, जस्ट रिलैक्स। नेक को एकदम लूज छोड़िए, ठीक, रिलैक्स छोड़िए, रिलैक्स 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 रिलैक्स, एकदम डरना नहीं, ढीला, बस। बैठिए, करवट लेके बैठिए। नेक का मूवमेंट चेक करके देखिए। ठीक है। अभी बताइए कैसा लग रहा है आपको? ये जो कैरोप्रैक्टिस एडजस्टमेंट करते हैं, इसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? सर ने पहले भी एक बार, जब मैं पहली बार आया था उसमें ही काफी आराम मिल गया था मुझे, और आज तो काफी बेटर है। काफी बेटर है। जो लोग अभी स्पाइन के प्रॉब्लम को लेकर के परेशान हैं, सर्जरी के लिए जा रहे हैं, मैं बिल्कुल सजेस्ट करूंगा यहाँ पे एक बार जरूर विजिट करें। पहले कहीं भी जाने से पहले एक बार जरूर यहाँ पे विजिट कर लें। थैंक यू सर। आपका एक परमिशन चाहिए क्या वीडियो हम दूसरे लोगों को दिखा सकते हैं? बिल्कुल। थैंक यू सर, थैंक यू।